जेड बफर अल्गोरिथम्स कौन लिख रहा है? माय अटेंडेंस अजय, अजय लगा दिया है बेटा। हाँ जी, नाउ कैन यू सी माय स्क्रीन? साई, इज माय स्क्रीन विजिबल? हाँ जी, इज इट विजिबल? यस मैम। अच्छा चलिए, नाउ इन द लास्ट टू लास्ट क्लास वी वर डिस्कसिंग विजिबल सरफेस डिटर्मिनेशन। जस्ट टू गिव यू अ ब्रीफ ब्रश अप, वी आर सपोज टू डू थ्री एल्गोरिथम्स। वन इज जेड बफर व्हिच इज आल्सो कॉल्ड एज डेप्थ बफर, नेक्स्ट इज डेप्थ सॉर्ट, एंड द लास्ट इज एरिया सबडिविजन। इफ यू टॉक अबाउट द मेथड्स, देयर आर टू वेज, वन इज कॉल्ड एज ऑब्जेक्ट स्पेस एंड अनदर इज कॉल्ड एज द इमेज स्पेस। दिस इज द डिफरेंस बिटवीन द टू व्हिच कैन कम इन योर mandatory first question. This might come for 2 marks. Then we had discussed Z buffer algorithm, where we were talking about with respect to, I will just show you this example. It uses incremental calculation, so it is easy and fast. And this was the example which we had discussed for Z buffer algorithm. Z buffer ka, I have only discussed the pseudocode with you. You are supposed to implement it practically. ठीक है, दिस इज इन योर यूनिवर्सिटी लिस्ट। देन मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट टाइप ऑफ एल्गोरिथम, वी हैड नॉट डिस्कस्ड डेप्थ सॉर्ट एल्गोरिथम, बट बिफोर दैट वी हैड डिस्कस्ड एरिया सब डिविजन एल्गोरिथम, वेयर इफ यू आर नॉट, देयर वर 4 केसेस, वन इज सराउंडिंग, कंटेन्ड, इंटरसेक्टिंग एंड डिसजॉइंट पॉलीगन्स। एंड इन ऑल ऑफ दीज केसेस इफ यू आर नॉट एबल टू फाइंड आउट what is to be done, so we divide the algorithm, divide the viewport into 4 equal squares, and in each square we try to find out whether we are moving on to disjoint case, surrounding case, intersecting or contained. If we are not able to find out, we are not able to make a decision, then we further recursively call this algorithm and divide the entire space into 4 equal squares. This algorithm uses divide and conquer strategy recursively, right? And this is how the example was being shown to you. Yahan tak sabko clear hai? Hanji, Gyanesh, clear hai beta ye dono algorithms? Yes ma'am. Theek hai. कौन है? विभु और तृष्णा, यही आया ना दोनों? नहीं, बोलो तो सही। यस मैम। जी, देन नाउ लेट अस स्टार्ट विद डेप्थ सॉर्ट एल्गोरिथम। राइट, there are another type of algorithms which are called as list priority algorithms. The name says that a list will be maintained in such algorithms, that list will have the priority, and that list will have the objects and the priority in which they have to be visible. That means such algorithms, list priority algorithms, determine the visibility. हाँ जी मैम, त्रिष्णा को एंट्री चाहिए, वो कह रही है। एंट्री मैंने अभी दी तो है, हम पता नहीं, वो कह रही है अभी। हाँ, यहाँ तो है नहीं, देखो मैंने त्रिष्णा की अटेंडेंस भी लगाई, अभी मैंने विभू के साथ दिया है एंट्री। बोलो उसको दोबारा ज्वाइन करे। हम बोल दिया, अभी बोल दिया। हम वो कह रही है, उसे रिक्वेस्ट कर रखी है, मिल नहीं रही उसको, एक्सेप्ट। उसको बोलो दोबारा रिक्वेस्ट कर देना। देखो यहाँ तो दिख ही नहीं रही है, और मुझे दिखी है और मैंने यस किया है, मैंने तो उसकी प्रेजेंट भी लगा दी। Hmm.
हाँ जी. सो नाउ हियर वी डिटरमाइन अ विजिबिलिटी ऑर्डरिंग ऑफ द ऑब्जेक्ट्स. That means the order in which the object should be visible to the end user. Ensuring that a correct image results if the objects are rendered in that order. अगर उसी order में आपने objects को render किया है, then correct image will be formed for the user. Such algorithms have got three steps. Depth comparison, ऑब्जेक्ट स्प्लिटिंग एंड स्कैन कन्वर्जन. पहला स्टेप है डेप्थ को कंपेयर करना, सारे ऑब्जेक्ट्स की डेप्थ को कंपेयर करना. डेप्थ वैल्यू इज द जेड वैल्यू, ठीक है. देन अगर आप इस कंपेरिजन के बेसिस पे प्रायोरिटी नहीं फॉर्म कर पा रहे हैं, देन यू हैव टू गो टू सेकेंड स्टेप, दैट इज ऑब्जेक्ट स्प्लिटिंग. Once you have done object splitting, then you will lastly go for scan conversion. These list priority algorithms are actually hybrid algorithms. Why? Because they use a combination of object precision and image precision. The first two steps, depth comparison and object splitting, follows object precision method, whereas image scan conversion follows your image precision. There are two examples of list priority algorithms. One is depth sort algorithm and another is binary space partitioning trees. BSP आपको नहीं करना है. आपके कोर्स में list priority में से सिर्फ depth sort algorithm है. यहाँ तक क्लियर है रमेश? यहाँ तक क्लियर है बेटा? Yes ma'am. Now moving further, depth sort algorithm is also called as the painter's algorithm. Why? Because it draws the polygon as an oil painter might do. कैसे करते हैं पॉलीगन्स को ड्रॉ? जो सबसे बाद में होता है, जो सबसे पीछे होता है, उसको सबसे पहले ड्रॉ किया जाता है, और जो सबसे आगे होता है उसको सबसे बाद में पेंट किया जाता है. दूर वाली चीज को पहले ड्रॉ करता है पेंटर, और जो पास वाली चीज है उसको बाद में ड्रॉ करता है. This is the strategy which is used by a painter. The same strategy is used in depth sort algorithm, so it is also called as painter's algorithm. That is, it sorts the surfaces for depth and draw them back to front. पहले sort कर लो objects को उसकी depth पर. Depth हो गया z axis पे वो कहाँ lie करता है, और जितना वो पीछे है, जितना वो origin के पास है, उतना वो back clipping plane पे है. तो पहले draw them from back to front, पीछे से चलते हुए आगे आ जाए. मतलब लोअर जेड वैल्यू से चलते हुए हायर जेड वैल्यू पे आए. मतलब उस ऑब्जेक्ट को सबसे पहले ड्रॉ करेंगे जिसकी जेड वैल्यू सबसे कम है. यहां तक क्लियर है ज्ञानेश? ज्ञानेश यहां तक कॉन्सेप्ट क्लियर है? यस मैम, यस मैम. सो हियर What you do is, इस तरह से ये ऑब्जेक्ट है, तो जो सबसे पीछे है उसको पहले ड्रॉ किया, और जो जिनकी जेड वैल्यू हाई होती गई उनको हम फिर आगे आगे करके ड्रॉ करते गए. दिस इज वॉट अ पेंटर डस. नाउ अब डिस्प्ले पे देखिए कैसे दिखाई देगा. मान लीजिए आपके पास चार थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट्स है. आप उसको जब टू डायमेंशनल स्क्रीन पे व्यू करेंगे तो आपको बस उनका फ्रंट फेस नजर आएगा, जैसे यहाँ पे ये चार लाइंस नजर आ रही है. अब इनको क्या करते हैं, हम इनको एक्स वाई एक्सिस पे प्लॉट करके यहाँ पे जेड वैल्यूज को नोट करते हैं, ठीक है. ये जो हमने सर्कल किया है रेड कलर से, ये जो पॉइंट्स हैं दे आर टेलिंग इट्स एक्स एक्सटेंस एंड इट्स जेड एक्सटेंस. X एक्सटेंस आपको बताया गया है हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे, और Z आपको वर्टिकल पे बताया गया है. नाउ अगर यहाँ से देखें तो हम यहाँ पे इस ऑब्जेक्ट की ऑर्डरिंग कर सकते हैं, इन ऑब्जेक्ट्स की ऑर्डरिंग कर सकते हैं. दिस इज एट Z वैल्यू 1, दिस इज एट Z वैल्यू 2, दिस ऑब्जेक्ट इज एट Z वैल्यू 3, एंड दिस ऑब्जेक्ट इज एट Z वैल्यू 4. तो
यहाँ पे ऑर्डरिंग बिल्कुल क्लियर है हमें, लेकिन अगर आपके पास ऑब्जेक्ट्स इस तरह से हैं, अब यहाँ पे जब ऑब्जेक्ट्स हैं तो ये आपका z वैल्यू ये रही, दूसरी z वैल्यू इसकी यहाँ पे है, देन आपकी z वैल्यू यहाँ पे है इन ऑब्जेक्ट्स की, तो अब यहाँ पे आप ऑर्डरिंग कैसे डिसाइड करेंगे? तो यहाँ जब आप ऑर्डरिंग डिसाइड करते हैं तो क्लियरली इट सेज दैट कि आपको पहले ऑब्जेक्ट 2 को ड्रॉ करना है, देन ऑब्जेक्ट 1 को, देन 4 एंड देन 3 को. So what is the concept used here is that if no object overlap another in z extents, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट z extents पे ओवरलैप नहीं कर रहे, मतलब दोनों के z extents सेम नहीं है, then we only need to sort the objects by increasing z axis and to render them in that order. बट अगर ओवरलैपिंग है देन इन दैट केस आपको ऑब्जेक्ट स्प्लिटिंग करना पड़ेगा बिफोर यू गो फॉर स्कैन कन्वर्शन. एंड इफ द ऑब्जेक्ट्स आर साइक्लिकली ओवरलैपिंग ईच अदर और दे पेनिट्रेट ईच अदर देन देयर इज नो करेक्ट ऑर्डर. So then we can divide the surfaces to eliminate the cyclic overlap in order to obtain a linear possible order possible. जैसे इन तीनों figures में है, यहाँ पे आपके पास की जो एक object है वो दूसरे object को penetrate कर रहा है, यहाँ पे आपके objects जो है वो cyclic order में है. यहाँ अगर इधर से देखेंगे तो ये purple वाला object is at top, इधर से देखेंगे तो यहाँ पे योर ब्लू ऑब्जेक्ट इज एट टॉप, देन उसके बाद ये वाला भी जो है दिस इज आल्सो साइक्लिक इन नेचर. तो अगर ये साइक्लिक है या ये पेनिट्रेट कर रहे हैं तो कोई करेक्ट ऑर्डर नहीं है. उस सूरत में एल्गोरिथम क्या करता है, वो डिवाइड करता है में जो ये आगे है, लेकिन इधर वाले एरिया में ये ब्लू वाली इमेज पीछे है. तो अगर इधर वाले एरिया की बात करें तो ये पॉलीगन 1 और पॉलीगन, अगर पॉलीगन ब्लू और पॉलीगन वाइट है तो ऑर्डरिंग होना चाहिए पॉलीगन वाइट फॉलोड बाय पॉलीगन ब्लू, बट यहाँ ऑर्डरिंग होनी चाहिए पॉलीगन ब्लू फॉलोड बाय पॉलीगन वाइट. तो यहाँ मतलब ये आपके पास एक करेक्ट ऑर्डर नहीं आ रहा, तो आप क्या करेंगे, इस इमेज को ही दो पार्ट्स में, ऑब्जेक्ट को ही दो पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे. तो अब यहाँ की ऑर्डरिंग अलग है राइट साइड की, और लेफ्ट साइड की ऑर्डरिंग जो है वो आपकी अलग आएगी. यहाँ तक क्लियर है? हाँ जी, यहाँ तक क्लियर है. आपको ये जानने की ज्यादा जरूरत नहीं है कि सब डिवाइडिंग पॉइंट कौन सा होगा, क्योंकि आपको इसको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट नहीं करना है. Now, to paint this polygons into the frame buffer in the order of distance from the viewpoint. Handy. To paint the polygons into the frame buffer in the order of decreasing distance from the viewpoint. दोबारा इसको समझिए, हम पॉलीगन्स को पेंट करने लगे हैं. पेंट करने का मतलब है हम पॉलीगन के हर पिक्सल पर उसकी इंटेंसिटी फाइंड आउट करने लगे हैं कि वो किस कलर से डिस्प्ले होगा. इस इंफॉर्मेशन को जिस मेमोरी एरिया में सेव करने लगे हैं उसको बोलते हैं हम फ्रेम बफर. तो इसलिए लिखा है टू पेंट द पॉलीगन इनटू द फ्रेम बफर, मतलब फ्रेम बफर के अंदर हम वैल्यूज स्टोर करना चाहते हैं. किस ऑर्डर में? इन द ऑर्डर ऑफ डिक्रीजिंग डिस्टेंस फ्रॉम द व्यू पॉइंट, मतलब जितना वो व्यू पॉइंट से दूर है उतना उसको सबसे पहले ड्रॉ करना है. ठीक है, देन इसमें स्टेप्स जो है ये तीन है. पहले आपने क्या करना है, सॉर्ट द पॉलीगन अकॉर्डिंग टू द फर्देस्ट z coordinate,
then you have to resolve any ambiguities when the polygons Z extents overlap and split them if necessary. And the third is you need to scan convert each polygon in the ascending order of furthest Z coordinate, that is from back to front. ये वही तीन steps हैं, पहले sorting, फिर object splitting if necessary, and then you have scan conversion. The first two steps use object precision algorithm, whereas the last हाँ जी, कैन यू हियर मी नाउ? कृष्णा, सुन पा रहे हैं? यस मैम। हाँ जी, नाउ कहाँ तक सुना था आप लोगों ने? मैम स्टेप थ्री बता रहे थे। अच्छा, देन ओके. Then, if you see this example here, if you see this example, you can see that there are two polygons here, polygon P and polygon Q. The Z extents of each of these polygons is found out. For example, the Z extent of P is labeled as PZ, which is equals to 5. And the Z extent of Q is labeled as QZ to 3. So here what you find is that Z extent of Q is lesser than Z extent of P. QZ hai 3 aur PZ hai hamare paas yahan par 5. Theek hai? To user ke paas ka, acha ye cheez aur yaad rakhni aapko, that viewpoint is at positive infinity of z-axis. मतलब user की eye z-axis के positive axis के infinity पर है, यहाँ पर है कहीं user की eye.
ठीक है, तो यहाँ से देखेंगे तो P आपके पास पहले है, Q आपके पास बाद में है, और इन अदर वर्ड्स Z extent of P is greater than that of Z extent of Q. तो जिसका Z extent सबसे कम है उस वो सबसे far है, तो उसको सबसे पहले draw करना है, तो that means you will draw Q and then you will draw P. प्रख्यात, ये example clear है बेटा? Yes ma'am. Moving on further, let the furthest algorithm be P. Let all other polygons be Q. मान लो अगर आपके पास 10 objects हैं, तो उन 10 objects में से एक को आप label कर दो P, बाकी सबको एक इकट्ठा combined बनाकर एक list बनाकर बोल दो Q. तो यही लिखा है, let furthest polygon be P. उसको assume कर लो कि जो P है वो furthest है. तो इसका मतलब हमें P को draw करना है सबसे पहले. And let all other polygons be Q, whose Z extents overlap the Z extents of P. If we want to, अब हमारे पास question क्या है? क्या हम P को Q से पहले draw कर दें? इसी question का हमें answer चाहिए, ठीक है? If we want to scan convert P, that is paint P, then we must prove that P cannot obscure Q. क्या P जो है, it will never obscure Q, मतलब वो P Q के आगे कभी नहीं आएगा. अब इस चीज का टेस्ट प्रूव करने के लिए we need to perform 5 tests. 5 अलग अलग टेस्ट परफॉर्म करने हैं. इनमें से if any one test succeeds, then it has been shown that P do not obscure Q. मतलब किसी भी एक टेस्ट का अगर आंसर हमारे पास ट्रू आ जाता है, then in that case we have shown that P do not obscure Q. और अगर P obscure नहीं कर रहा Q को, तो हम P को draw कर सकते हैं पहले. अगर यहाँ तक हमारे अगर clear हो गया, तब next step क्या होना चाहिए? Then the next polygon Q overlapping in Z is tested. मतलब अब वो जो आपके पास 9 ऑब्जेक्ट्स बचे थे, उन 9 में से किसी एक को P मान लो, बाकी 8 को Q मान लो, फिर उस P और Q को 5 टेस्ट से गुजारो, जिसमें से कोई भी अगर आंसर ट्रू आ जाता है, तो आपने बोल दिया कि P do not obscure Q. ऐसे आप कब तक करेंगे? जब तक कि आपके पास Q वाली जो लिस्ट है वो हो जाती है. If all such polygon pass the test, then P is scan converted. नहीं, मैंने गलत बोल दिया, एक मिनट. Q overlapping, then the next polygon Q overlapping in Z is tested. अच्छा, एक मिनट. हमारे पास 10 ऑब्जेक्ट्स थे, 10 में से किसी एक को आपने P मान लिया, बाकी सबको आपने Q मान लिया, ठीक है? उस Q के लिस्ट में से Q1 उठाया, P और Q1 के बीच में आपने 5 टेस्ट लगाए, उन 5 में से अगर किसी भी एक का आपके पास आंसर ट्रू आ जाता है, तो आपने बोला P को Q1 से पहले ड्रॉ कर सकते हैं. उसके बाद आप Q1 छोड़ दो, फिर आप Q2 उठाओ Q में से, फिर दोबारा P को Q2 के साथ कंपेयर करो, टेस्ट लगाओ 5. अगर कोई भी एक टेस्ट ट्रू आ जाता है, तो आप बोलोगे P जो है वो Q1 और Q2 दोनों से पहले ड्रॉ किया जा सकता है. तो ये काम आप तब तक करोगे जब तक कि आप Q9 तक नहीं पहुंच जाते. If all such polygons pass the test, then P is scan converted and the next polygon on the list now becomes new P. इस लाइन का क्या मतलब है? कि जो अब 9 बच गए हमारे पास, उन 9 में से किसी एक को P माने, बाकी 8 को आप Q माने, फिर 8ों को इस P के साथ कंपेयर करें, मतलब 8ों को ये जो 8 पेयर्स बनेंगे P, Q1, P, Q2, हर पेयर को उन 5 टेस्ट के साथ कंपेयर करते हुए आप आंसर निकालेंगे.
यहाँ तक कॉन्सेप्ट क्लियर है यशी? यशी यस मैम, यस मैम। नाउ हियर, अब ये पांच टेस्ट क्या है? डू द पॉलीगन्स एक्स एक्सटेंड्स नॉट ओवरलैप, मतलब एक्स एक्सटेंड्स उनके ओवरलैप नहीं कर रहे। डू द पॉलीगन्स वाई एक्सटेंड्स डू नॉट ओवरलैप, y एक्सटेंड्स भी ओवरलैप नहीं कर रहे। इज p इंटायरली ऑन द ऑपोजिट साइड ऑफ q's प्लेन फ्रॉम द व्यू पॉइंट। फोर्थ क्वेश्चन इज q इंटायरली ऑन सेम साइड ऑफ p's प्लेन एज द व्यू पॉइंट। डू द प्रोजेक्शन ऑन टू x कॉमा y प्लेन नॉट ओवरलैप। इन पांचों क्वेश्चंस में से आपको जिन क्वेश्चंस पे ध्यान देना है, दैट आर क्वेश्चन नंबर 3 एंड क्वेश्चन नंबर 4। हम बात करते हैं सबसे पहले इस क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 3 की। द क्वेश्चन इज पी इंटायरली ऑन ऑपोजिट साइड ऑफ क्यूज प्लेन फ्रॉम द व्यू पॉइंट। दो पॉलीगन्स की बात कर रहे हैं हम एक टाइम पे, एक पॉलीगन P है, दूसरा पॉलीगन Q है। यूजर की आई जो है वो पॉजिटिव इंफिनिटी ऑफ Z एक्सिस पे है, इसको हम व्यू पॉइंट भी बोलते हैं। यूजर की आई जहाँ पे है दैट इज व्यू पॉइंट। तो यूजर की आई आपकी है यहाँ पर, यूजर की आई है आपकी, ठीक है। यहाँ पे जो यूजर की आई है यहाँ से आप देख रहे हैं, और क्वेश्चन क्या है, इज पी, ये जो पी है, इज पी इंटायरली ऑन ऑपोजिट साइड ऑफ क्यूज प्लेन फ्रॉम व्यू पॉइंट। तो व्यू पॉइंट यहाँ है, तो क्यू का प्लेन ये है व्यू पॉइंट से, तो क्या क्यू के बिल्कुल ऑपोजिट है? तो यस, आंसर इज राइट। क्या कि P is entirely on opposite side of Q's plane from the viewpoint. Then, ये वाला अगर question देखेंगे, तो अब यहां से देखिए, दोबारा देखिए, ये P है, ये Q है। अब प्लेन ये हो गया सारा, यूजर की आई यहीं पे है, तो यूजर की आई के हिसाब से Q का प्लेन ये है। क्वेश्चन है क्या P Q के प्लेन के ऑपोजिट है व्यू पॉइंट से? नहीं, वो तो P के उसी के प्लेन में है, Q के प्लेन में। सो आंसर हियर विल बी नो। ये दोनों एग्जांपल्स क्लियर है चिराग? चिराग इज इट क्लियर? देखो क्वेश्चन है P और Q के बीच में, व्यू पॉइंट से जब देखते हैं तो पहले डिसाइड करना Q का प्लेन कहाँ है। जब हम व्यू पॉइंट से इस एग्जाम्पल में देखेंगे तो क्यू का प्लेन ये है, ठीक है। और जब हम यहाँ पे देखेंगे इस क्वेश्चन में तो क्यू का प्लेन ये है। भाई यहाँ से मैं जब देख रही हूँ तो मेरे को ऐसे दिखाई दे रहा है ना, ये सारा दिखाई दे रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक क्यू के एंड तक दिखाई दे रहा है मुझे। क्वेश्चन क्या है, क्या पी जो है वो क्यू के ऑपोजिट साइड पे है या सेम साइड पे है? यहाँ पे P जो है वो ऑपोजिट साइड पे है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे P जो है ये Q की साइड पे है। क्वेश्चन क्या है, क्या P ऑपोजिट साइड पे है Q के प्लेन पे फ्रॉम द व्यू पॉइंट? तो यस, इस केस में आंसर यस है, और इस केस में आंसर नो है। अब क्लियर है चिराग? यस मैम। हाँ जी विभू, यहाँ तक क्लियर है बेटा? यस मैम। नाउ मूविंग ऑन टू फिफ्थ क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन है, इज क्यू इंटायरली ऑन द सेम साइड ऑफ पीस प्लेन एज द व्यू पॉइंट। अगेन क्यू की बात कर रहे हैं, क्यू सेम साइड पे है पी के प्लेन पे, जब हम पी को व्यू पॉइंट से देख रहे हैं। तो व्यू पॉइंट हमारा फिर यही है, पॉजिटिव इंफिनिटी ऑफ जेड एक्सिस। तो पी को जब हम देख रहे हैं, तो पी को देखा तो यहां तक देखा मैंने, तो क्या पी क्यू इंटायरली सेम साइड पे है पी के? यस, है ना। और इस इधर वाले क्वेश्चन में देखेंगे तो पी मैंने यहीं तक देखा,
तो क्यू जो है वो उसके ऑपोजिट प्लेन पे आ रहा है, तो हियर आंसर विल बी फॉल्स. ये क्लियर है? हाँ जी अजय, क्लियर है बेटा अजय? क्वेश्चन नंबर 4 समझ में आया? अनिल क्लियर है? यस मैम. हाँ जी. नाउ इफ ऑल द 5 टेस्ट फेल, अगर पांचों के पांचों टेस्ट फेल हो जाते हैं, तो हमारा जो वो प्रूव कर रहे थे, हम प्रूव क्या कर रहे थे? पी कैन नॉट, पी डू नॉट ऑब्सक्योर क्यू. ठीक है, इफ एनी वन ऑफ द टेस्ट सक्सीड, तो हमने प्रूव किया था पी डू नॉट ऑब्सक्योर क्यू. अगर पांचों के पांचों टेस्ट में से कोई भी सक्सीड नहीं कर रहा, तो हमने बोला पी ऑब्सक्योर क्यू. इफ ऑल द 5 टेस्ट फेल, we assume for the moment that P actually obscures Q, and therefore test whether Q can be scan converted before P. क्यों ये दोबारा उल्टा scan convert, उल्टा test करने की भी जरूरत है? क्योंकि Q के अंदर एक image नहीं है, Q के अंदर बहुत सारी images हैं आपकी. P एक ही polygon था, ठीक है? So we repeat these tests by reversing P and Q. Test number 1, 2, and 5 need not be repeated. अगर x extent पहले नहीं overlap कर रहा था, तो वो अब भी नहीं overlap करेगा. चाहे P को Q से compare करो, चाहे Q को P से compare करो. Same analogy goes for y extents and the projections of z extents. तो हमें क्या करना है? क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 4 को दोबारा से टेस्ट करना है. बट
अब यू कैन हियर मी नाउ? यस मैम। कहाँ तक सुना था? कहाँ तक सुना था कृष्णा? कहाँ तक सुना था मैम? सेकंड स्टेप बता रहे थे, क्वेश्चन 3 और क्वेश्चन 4 को टेस्ट करते हैं। हाँ, तो ये सुन लिए थे कि ये दोनों क्वेश्चंस कैसे आए थे? यस मैम। पी को क्यू की जगह और क्यू को पी की जगह आपने रिप्लेस कर दिया था, ठीक है? नाउ इफ ऑल द 5 टेस्ट फेल इन केस ऑफ पी एंड क्यू एंड ऑल द 5 टेस्ट फेल इन केस ऑफ कंपेयरिंग क्यू विद पी, then in that case the algorithm must divide the images into 2 parts. ye wo question hai, ye wo example hai jo humne yahan pe kiya tha, ye subdividing ka. yahan pe aapki image polygon blue aage hai, yahan pe aapka polygon blue piche hai. to is wali mein jab aap compare aise wali situations mein jab aap ye pancho questions lagayenge, इसको पी मानेंगे ब्लू वाले को, इसको क्यू मानेंगे, तो आपके 5-6 क्वेश्चंस का आंसर जो है वो फॉल्स आएगा. फिर आप उल्टा करेंगे पी और क्यू को रिवर्स करके, जब 3- और 4- का भी आंसर निकालेंगे तो भी आपका आंसर जो है वो फॉल्स आएगा. तो ऐसी सिचुएशन में जब 5-5 टेस्ट दोनों बार आपके फॉल्स आ रहे हैं तो आपको पता चल जाता है कि अब इस एल्गोरिथम में रिकर्सिव टेक्निक लगा के इस पॉलीगन को 2 पार्ट्स में डिवाइड करना है. यहाँ तक क्लियर है? हाँ जी अंशिका, क्लियर है यहाँ तक अंशिका? नाउ इसी को जो ये 2 क्वेश्चंस हैं इनको सेम एग्जांपल पे लगा के देखते हैं, वही पी क्यू वाले एग्जांपल पे. क्वेश्चन इज क्यू entirely on opposite side of P's plane from the viewpoint. तो P का plane देखो और Q क्या उसके opposite side पे है? P का plane ये रहा और Q उसके opposite side पे है. तो P does not lie on the opposite side of Q's plane from the viewpoint. And then next question is P entirely on the same side of Q's plane as the viewpoint? P entirely on same side of Q's plane. P जो है वो Q के same side पे है, तो Q do not lie on the same side of P's plane as the viewpoint. So since all the 5 tests fail, so we conclude that P obscures Q. So now your test will be reversed. इन दीज क्वेश्चन 3 और 4 में आपके ये जो टेस्ट है ये रिवर्स हो जाएंगे टू फाइंड आउट वेदर क्यू कैन बी स्कैन कन्वर्टेड बिफोर पी और नॉट. और आप देखेंगे तो 3- का जो आंसर है आपका वो ट्रू आ जाएगा. 3- क्वेश्चन दोबारा रीड कर रही हूँ. इज क्यू इंटायरली ऑन द ऑपोजिट साइड ऑफ पीज प्लेन? क्यू जो है वो पी के ऑपोजिट साइड पे है, yes. तो जब 3- का आंसर आपका ट्रू आ गया, so we will move Q to the end of the list and it now becomes P. जब भी कोई एक टेस्ट आपका ट्रू आ गया तो आपने अपनी बात प्रूव कर दी. इस स्लाइड में 5 क्वेश्चंस का आंसर दे रखा है विद रिस्पेक्ट टू सेम एग्जांपल. ये 5 टेस्ट का आंसर जो है वो फॉल्स आ रहा है. तो हमने कंक्लूड किया दैट पी ऑब्सक्योर्स क्यू. अब उल्टा टेस्ट करना है. नाउ वी विल टेस्ट द रिवर्स्ड क्वेश्चंस टू फाइंड आउट वेदर क्यू कैन बी स्कैन कन्वर्टेड बिफोर पी. और यहाँ पे आपका आंसर 1 में ट्रू आ गया 3- में. सो यू हैव प्रूव्ड दैट क्यू विल मूव टू द एंड एंड नाउ इट बिकम्स न्यू पी. इज दिस क्लियर? डेप्थ सॉर्ट एल्गोरिथम में आपके पास एक क्वेश्चन बनता है सीधा सा. राइट अ शॉर्ट नोट ऑन डेप्थ सॉर्ट एल्गोरिथम. एम आई ऑडिबल ज्ञानेश, सुन पा रहे? यस मैम.
एक ही क्वेश्चन बनता है इसमें, राइट अ शॉर्ट नोट ऑन डेप्थ सॉर्ट एल्गोरिथम, या व्हाट आर द फाइव क्वेश्चंस व्हिच यू नीड टू आंसर, या व्हाट हाउ डू यू प्रूव दैट पी ऑब्स्क्योर क्यू. तो आपको ये पांच क्वेश्चन ही नटशेल में लिखने होंगे. बेसिकली सबको ये पांच क्वेश्चंस याद होने चाहिए और इसको एक इस एग्जाम्पल के साथ करके दिखाना है. ना तो कोई न्यूमेरिकल है इसमें, ना इसका कोई एल्गोरिथम करना है आपको, सूडो कोड करना है, ना ही आपको इसका प्रोग्राम लिखना है. तो डेप्थ सॉर्ट एल्गोरिथम में अगर वो मैंडेटरी क्वेश्चन में 2 मार्क का बनता है तो आपसे पूछा जा सकता है व्हाई इज इट कॉल्ड एज डेप्थ सॉर्ट एल्गोरिथम, या व्हाई इट इज बेटर देन जेड बफर एल्गोरिथम. तो डेप्थ सॉर्ट क्यों बोलते हैं, क्योंकि जेड वैल्यूज पे डेप्थ वैल्यूज पे हम कंपेयर करते हैं. पेंटर्स एल्गोरिथम क्यों बोलते हैं, क्योंकि सेम स्ट्रेटजी पेंटर्स की यूज करता है. और व्हाई इट इज बेटर देन जेड बफर एल्गोरिथम, क्योंकि ये 3 स्टेप्स जो यूज करता है, फर्स्ट 2 स्टेप में इमेज है और लास्ट वाले स्टेप में, फर्स्ट 2 स्टेप में ऑब्जेक्ट है और लास्ट में इमेज है. तो इसमें दोनों की एडवांटेजेस हैं दोनों मेथड्स की, जबकि आपका जो जेड बफर है वो सिर्फ आपका इमेज प्रिसीजन एल्गोरिथम है. ठीक है, हर साल या तो जेड बफर पूछा जाता है या डेप्थ सॉर्ट पूछा जाता है या एरिया सब डिवीजन. डेप्थ सॉर्ट और एरिया सब डिवीजन में सिंपल आपका क्वेश्चन बनता है टाइप ऑफ राइट अ शॉर्ट नोट. ठीक है, और जो जेड बफर है उसमें थोड़ा सा बन जाता है क्वेश्चन कि क्या उसकी एडवांटेज या डिसएडवांटेज है, या उसकी एडवांटेज वो फास्ट क्यों है या वो इजी क्यों है. ठीक है, दैट इज इट. बस इस चैप्टर में आपको इतना ही पढ़ना था. क्लियर है यहाँ तक सबको? अरविंद, अरविंद क्लियर है बेटा? हाँ जी. So that is it. Any doubts? No, ma'am. चलिए तो फिर we'll leave for the day. अब हमारी next class है Tuesday को. Tuesday ही है ना? Yes, ma'am. Tuesday lab. Tuesday सीधा lab है ना हमारी? Yes, ma'am. तो अब lab में मिलेंगे. Okay, और आप लोगों ने आज देना था ना अपने? Yes, ma'am. आज फ्राइडे था. हाँ, आज आप लोग भेज दीजिएगा, ग्रुप वाइज भेजिएगा. ठीक है, ठीक है मैम. चलिए फिर हम आपकी मेल आईडी पे भेजना है, आपकी मेल आईडी पे सेंड करना है. नहीं नहीं, वो इस पे सेंड करो ग्रुप पे, बस मेल आईडी पे नहीं. हाँ ठीक है, चलिए फिर. ठीक है, ओके जी. थैंक यू. ओके जी.